हल्क घर के बाहर चारपाई पर बैठा हुआ मोबाइल देख रहा होता है। अचानक जोर की बारिश शुरू हो जाती है। माँ कहती है, हल्क बेटा, बारिश कुछ ज्यादा ही खतरनाक लग रही है। इसी वक्त गांव का एक आदमी भागता हुआ आता है और कहता है, हल्क भाई, दरिया में सैलाब आ गया है। हल्क खड़ा होकर कहता है, क्या? मेरी जमीन, मेरे लोग? मैं ये होने नहीं दूंगा। माँ रोते हुए कहती है, बेटा, लोगों को बचा लो, खुदा तुम्हारा हामी हो नासिर हो। हल्क कहता है, माँ दुआ करना, हल्क आज किसी को मरने नहीं देगा। गांव में पानी तेजी से आ रहा होता है। लोग चीख रहे होते हैं, बचाओ, हमें बचाओ। अचानक एक बड़ा डैम टूट जाता है और पानी का रेला आता है। हल्क जोर से चिल्लाता है, अरे ओ पानी, पहले हल्क से टकराओ। हल्क अपने ताकतवर हाथों से टूटे हुए दरख्त और पत्थर उठाकर बंद बनाना शुरू कर देता है। पानी हल्क को गिरा देता है, लेकिन हल्क गुस्से से उठता है और कहता है, दोस्तों, अगर तुम चाहते हो कि हल्क जीते तो फौरन लाइक और सब्सक्राइब करो। हल्क पूरी ताकत से चीख मारता है और पानी को रोक देता है। सैलाब रुक जाता है, लोग महफूज हो जाते हैं। लोग हल्क को कंधों पर उठाकर कहते हैं, वाह, हल्क जिंदाबाद। हल्क मुस्कुराकर कहता है, जब तक हल्क जिंदा है, कोई आफत तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती।